वेलकम टू माय न्यू व्लॉग। और लियो सो रहा है, वैसे तो उठा ही हुआ है पर अब सो जाएगा। जब तक लियो सो रहा है हम ट्राई करते हैं एक एक्सपेरिमेंट। हम बनाएंगे घर पर स्लाइम। गाइस पहले हमने ये ऐसा बाउल ले लेना है, इसको खोलेंगे और इसमें डालेंगे साल्ट और ग्लू और शैम्पू। बस गाइस पहले हमने हैंड वॉश वाला शैम्पू ले लेना है। इतना बहुत होगा। तो इस बात में हमने क्लीनिक प्लस शैम्पू ले लेना है। तो गाइस बाद में इसमें फेविकोल डाल देनी है। इसको खोल के डाल देते हैं। खोल गई। चली गई है इसके अंदर और अब साल्ट डालना है इसमें। गाइस अब इसके अंदर वाइट साल्ट डालेंगे, 1 चम्मच डाल दिया। तो इसके अंदर ही रख देते हैं। ये पकड़ा ऐसा बन गया। अब इसको मिक्स करते हैं। ये देखो इसको मिक्स करते हैं। मुझे लगता है और इसमें शैम्पू डालना चाहिए और शैम्पू डालते हैं गाइस। तो गाइस इसमें और शैम्पू डाल दिया है। अब इसको मिक्स कर देते हैं। इसमें कलर भी डालते हैं। देखता हूँ अगर कलर हुआ तो डाल देंगे। ये कैसा बन गया यार, ये ब्लू कैसी हो गई। ये तो ऐसी लग रहा है जैसे दही होता है ब्लू। हमने तो यूट्यूब पर देखा था, तो अभी देखेंगे। तो गाइस ये देखो ऐसा बन गया। अब इसको बंद कर फ्रिज में रखेंगे बस। तो गाइस इसमें वाटर कलर डाल देते हैं। तो गाइस कलर तो डाल दिया है। मुझे तो लग रहा है नहीं बनेगी स्लाइम इसकी। एक और देख लेते हैं। अच्छे से घोल कर बाद में फ्रिज में रख देंगे। ये देखो कलर तो पूरा मिक्स हो गया है। ये क्या बन गया। तो गाइस ये देखो कुछ ऐसा सा बन गया है। अब इसको बंद कर फ्रिज में रख देते हैं।
अब इसको फ्रिज के अंदर रख देते हैं। ये रख दिया फ्रिज के अंदर। देखो बर्फ जो पड़ी है। तो गाइस लियो बाहर है, बहुत टाइम हो चुका है स्लाइम को रखी को। पहले स्लाइम देखते हैं, बाद में लियो के पास जाएंगे। नहीं बन गई, मुझे लगता है बन गई क्या? नहीं बन गया, ये तो कैसी झाग सी है। एक रात रख कर देखेंगे, कल के ब्लॉग में देखना, अगर बन गई हुई तो दिखा दूंगा। कल का ब्लॉग जरूर देखना, उसमें दिखाऊंगा स्लाइम बनी या नहीं। अब लियो के पास चलते हैं। गाइस लियो की मैंने वीडियो तो नहीं बनाई, मैं भूल गया था, पर मैंने रील से जरूर बनाई है, दिखा देता हूँ। दिल की आवाज़ इसलिए कम की है मैंने, क्योंकि अगर ज़्यादा कर देता तो कॉपीराइट आ जाता। तो गाइस आज के ब्लॉग में इतना ही, मिलते हैं कल।